अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं ऑल इन फार्मर टीवी। आज एक और वीडियो के साथ हाज़िर हूं। आज की वीडियो में मैं आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। उस एप्लीकेशन की मदद से आप अपनी वॉइस को चेंज कर सकते हैं, मुख्तलिफ इफ़ेक्ट लगा सकते हैं और अपनी वॉइस को खूबसूरत बना सकते हैं और बदसूरत भी बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है रेड कलर का, तो उसे आप प्रेस कर दें। उसकी मदद से आप हमारी तमाम आने वाली अगली वीडियोस भी देख सकेंगे। तो सबसे पहले हमें प्ले स्टोर में जाना है, एक एप्लीकेशन छोटी सी इंस्टॉल करनी है। तो चलिए प्ले स्टोर में चलते हैं। वॉइस चेंजर आपने टाइप करना है और जो दूसरे नंबर वाली एप्लीकेशन है उसे आपने इंस्टॉल करना है। बाकी एप्लीकेशंस भी हैं, आप उनको देख सकते हैं। बहुत जल्द इन पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा, तकरीबन 3 या 4 वीडियोस मैं बनाऊंगा सिर्फ वॉइस चेंजर पर। तो फ़िलहाल आपने जो दूसरे नंबर वाली एप्लीकेशन है इसे इंस्टॉल कर लेना है, वॉइस चेंजर विद इफ़ेक्ट्स। तो 50 मिलियन लोगों ने इसे इंस्टॉल किया हुआ है, 4.2 इसकी रेटिंग है। और मैं इसे इंस्टॉल कर लेता हूं और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं कि इसे यूज़ कैसे करना है। मैं इसे अब ओपन कर रहा हूं। तो इस तरफ जो 3 डॉट बने हुए हैं इन्हें मैं ओपन करता हूँ। इंपोर्ट प्री रिकॉर्डेड साउंड, अगर आपके पास साउंड पहले से मौजूद है तो आप उसे इंपोर्ट कर सकते हैं, किसी सॉन्ग को भी इंपोर्ट कर सकते हैं। दूसरा है क्रिएट वॉइस फ्रॉम टेक्स्ट, तो आप लफ्ज़ों की मदद से अपनी आवाज़ जो है वो बना सकते हैं। और तीसरा, इस तरफ जो है 3 लाइनें बनी हुई हैं, इन लाइनों पर अगर आप क्लिक करेंगे तो पहला है सेव्ड रिकॉर्डिंग, दूसरा है पियानो, आप पियानो भी बजा सकते हैं, और तीसरा ऑप्शन है गेट मोर इफ़ेक्ट्स। उसके बाद रिमूव एड्स है। ये रिमूव एड जो है, अगर आपके इंटरनेट कनेक्शन ऑन होगा तो इस पर एड्स आएंगे, तो फिर उसकी मदद से परेशानी होती है। इसलिए आपको अगर एड्स रिमूव करने हैं तो आपको ये ख़रीदना पड़ेगा, कुछ पैसे देने पड़ेंगे। और भी नीचे 3-4 ऑप्शंस हैं। तो दोस्तों, ये जो पियानो है ये दरअसल है एक आपकी जो वॉइस है उसका ही ये पियानो बजाएगा, आपकी वॉइस का ही। तो इसमें और साउंड्स वगैरह नहीं है। तो अब मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। अब एक आवाज़ रिकॉर्ड करता हूँ अपनी, और रिकॉर्ड करने के बाद उस पर इफ़ेक्ट्स जो हैं वो लगा कर दिखाता हूँ कि आवाज़ कैसी है, मेरी कैसी वॉइस है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं ऑल इन फार्मर टीवी। आप कुछ इफ़ेक्ट्स जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से आप कुछ इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वो लगा सकते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और भी बहुत सारी वीडियोज़ के लिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।